ज़बरदस्त हो गया माशाल्लाह। तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन दबाएं, कमेंट करें, नई नई वीडियो आपके पास आती रहेगी। चावल की लेंथ देखें, चावल देखें, बहुत ज़बरदस्त चावल आया, बेहतरीन चावल आया। अभी हम इसके अंदर आधा कप ऑयल ऐड कर देंगे। थोड़ा सा इसके अंदर ऑयल ऐड कर देंगे हल्का सा। इसको सर्व करते हैं व्यूअर्स। जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन दबाएं, कमेंट करें, नई नई वीडियो आपको पास आती रहेगी व्यूअर्स। चावल की लेंथ चेक करें।